समय टीबी अस्पताल में बैठा हुआ हूँ और टीबी के बारे में मैं जानना चाहता हूँ कि टीबी के प्रथम लक्षण क्या हैं और टीबी को किस तरह हैंडल करना चाहिए और जो मरीज आपके यहाँ थे वो कितने दिन तक रोकने के बाद ट्रीटमेंट करते क्या विस्तार से बताइए। टीबी के लक्षण मुख्यतः जो है पेशेंट को आते हैं कि खांसी आना, उसको 2 हफ्ते से अधिक तक खांसी आना, बुखार और वजन का लगातार कम होना, ये मुख्यतः लक्षण मिलते हैं टीबी में। अगला 25 तक का हम लोग को लक्ष्य है अभी, लेकिन अभी हम उस पर लगातार डॉट्स के प्रोग्राम के माध्यम से काम कर रहे हैं, तो उसमें लगातार पेशेंट को फ्री दवाइयाँ दी जाती हैं। अगर किसी मरीज को टीबी के लक्षण है तो उसको किस प्रकार से जो है दवाइयाँ मुहैया कराए तो उसको सरकार कितना अनुदान देती है। 500 रुपये पेशेंट के खाते में जाता है और साथ ही उसको फ्री दवाइयाँ दी जाती हैं, जिसमें 6 महीने का कोर्स चलता है मरीज को। अच्छा, आपके यहाँ कुछ गोद लेने का भी लक्ष्य है कि कुछ लोग जो है मरीजों को गोद लेते हैं? वो अपनी स्वयं की इच्छा से कोई भी ले सकता है मरीज। नहीं, इस समय वर्तमान समय में कितने मरीजों को जो है गोद लिए? हमने तो अपने यहाँ पर स्वयं ही भर्ती करते हैं, यहाँ पर हमारे पास स्वयं ही भर्ती होता है, मरीज फ्री रहता है उनको खाना पीने। कुछ लोग पैसा देते हैं आती हैं जो उनको कुछ फल वगैरह जो मुहैया कराती हैं बीच बीच में, बाकी तो गोद लेने का हम लोग यहाँ पर सब फ्री इलाज है, तो कोई ज़रूरत नहीं पड़ता है ऐसा। कितने दिन का मतलब उसका इलाज में जो टीबी होता है उसका हम लोग 6 महीने तक लगातार पेशेंट का इलाज चलाते हैं, और उसका बीच बीच में बलगम की जांच और ये बाकी जांचें उस पर दिया जाता है ध्यान। तो बलगम जांच की जो है वो जांच की जाती है, उसकी व्यवस्था आपके यहाँ है कि नहीं? बिल्कुल बिल्कुल, हमारे यहाँ पर दोनों व्यवस्थाएं हैं, एक्सरे की भी सुविधा है और बलगम की भी हमारी जाँच है। इस समय कितने मरीज भर्ती है हमारे यहाँ पर इस समय 19 मरीज भर्ती हैं। 19 मरीज भर्ती है। सब लोकल से ही है, कोई बाहर से भी? नहीं, कई बाहर से, मैनपुरी डिस्ट्रिक्ट से भी यहाँ पर मरीज है हमारे पास, और ये डिस्ट्रिक्ट से भी हैं, तो यहाँ पर सभी ज़िलों से मरीज हैं, लगभग आसपास के जो ज़िले होते हैं यहाँ पर मरीज हमारे पास बैठे हैं। तो ऐसे कोई सीजन होता है इसका टीबी का? टीबी का कोई स्पेसिफिक सीजन तो नहीं हम कह सकते हैं कि स्पेशली इस सीजन में ज़्यादा होता है। हाँ, अभी जैसे हम लोग कहते हैं कि बरसाती दिनों में या अभी जो वर्तमान में मौसम चल रहा है, लगातार सर्दी गर्मी या बरसात जैसा हो रहा है, तो उसमें मरीज को मतलब इन्फेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं। बाकी ऐसा नहीं कहा जा सकता टीबी। बेसिकली टीबी जो है कि अगर परिवार में किसी को टीबी है उसको चांसेस ज़्यादा रहते हैं, या कुछ लोगों को जिनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता है मरीज की कम है, उनमें चांसेस बढ़ जाते हैं।